वह कौन सा जानवर है जो घायल होने पर आदमी की तरह रोता है? आपका ऑप्शन है ए जिराफ, बी कंगारू, सी भालू, डी हिरण। अगर आप भी अपने मां से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सही ऑप्शन है सी भालू।